ठीक हूँ, तू बता। फिर लड़की बोलती, भाभी ये क्या कर रही हो? तो भाभी बोलती, ऊपर उठा, मुझे कुछ देखनी है। फिर लड़की बोलती, तुम दूर हटो, ये क्या बदतमीजी है? फिर भाभी जबरदस्ती कपड़ा उठाकर देखती है। तभी सास आकर बोलती है, ये क्या हो रहा है? दिमाग खराब हो गया क्या तुम्हारा? ये क्या कर रही है? इसके साथ फिर लड़की बोलती, मम्मी भाभी ना पागल हो गई है, ये ना मेरे कपड़े उतार रहे हैं और बोल रहे हैं मुझे कुछ देखना है। फिर सास बोलती है, बहू तुम पागल हो गई है, मुझे न पहले से ही शक था कि तुम हो। ये सही। फिर लड़की बोलती है, मम्मी आप सही बोल रही हो, मेरे को भी ना कितने दिन से शक हो रहा था कि इसको लड़के से ज्यादा लड़कियां में इंटरेस्ट है। फिर बहू बोलती, बस करो, तुम दोनों को जो बोलना था वो बोल दिया। माँ जी आप जानना चाहते हैं मैं इसका टी शर्ट ऊपर क्यों कर रही? फिर सास बोलती है, हाँ मैं बिल्कुल जानना चाहती हूँ। फिर बहू ने जो बोला, लेकिन उससे पहले बेटा आज जो भी इस वीडियो को लाइक करके कमेंट में हर हर महादेव लिखेगा उसका मैं सारा कष्ट दूर कर दूंगा। बहू बोलती है, जब मैं आ रही थी तब एक लड़का फोन पर बात कर रहा था, तुम्हारा ब्रा योयो रूम में झूठ गया था, तो मैं झोले में रखकर तुम्हारे सोसाइटी के पास रख दे रहा हूँ, तुम आकर ले जाना। और मैं यही चेक कर रही थी कि तुम तो नहीं हो। और हाँ वो लड़का ब्लैक कलर का ब्रा रखा था और सेम कलर का ब्रा है जो इन्होंने पहन रखी है।